नमस्कार दोस्तों, मैं राजेंद्र सिंह ठाकुर आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं रेडियो भारती के नए शो में, जिसमें हम आपको सुनाएंगे वो कहानियां जो आपको गुदगुदाएंगी, ज्ञान के समुद्र में गोते लगवाएंगी और आपके बच्चों को संस्कारी बनाएंगी। तो शुरू करते हैं अकबर बीरबल की वो कहानियां जो मजेदार हैं, चतुराई और हाजिर जवाबी के लिए जानी जाती हैं। कहानी का शीर्षक है अकबर का तोता। बहुत समय पहले की बात है। एक बार अकबर बाजार में भ्रमण पर निकले थे। वहां उन्होंने एक तोता देखा जो बहुत ही प्यारा था। उसके मालिक ने उसे बहुत अच्छी बातें सिखाई थी। अकबर यही देखकर खुश हो गया। उन्होंने उस तोते को खरीदने का फैसला कर लिया। तोते को खरीदने के बदले अकबर ने मालिक को अच्छी कीमत दी। वो उस तोते को राजमहल में ले गए। यहाँ पर तोते को लाने के बाद अकबर ने उसे बहुत अच्छे से रखने का फैसला किया। अब अकबर जब भी उससे कोई बात पूछते तो वह उस बात का तुरंत जवाब दे देता था। अकबर बहुत खुश हो जाते थे। वह तोता दिनों दिन उनके लिए जान से भी प्यारा हो गया था। उन्होंने महल में उसके रहने के लिए शाही व्यवस्था करने का आदेश दिया। उन्होंने अपने सेवकों को कहा, इस तोते का खास ख्याल रखा जाए। तोते को किसी भी तरह की तकलीफ नहीं होनी चाहिए। उन्होंने यह भी कहा, यह तोता किसी भी हालत में मरना तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए। अगर किसी ने तोते के मरने की खबर उनको दी तो वह उसको फांसी दे देंगे। महल में तोते के रहने का खास ख्याल रखा जाने लगा। फिर एक दिन अचानक अकबर का प्यारा तोता मर गया। अब महल के सेवकों में हड़कंप मच गया कि आखिर अकबर को यह बात कौन बताएगा, क्योंकि अकबर ने कहा था कि जो भी तोते की मौत की खबर उन्हें देगा वह उसकी जान ले लेंगे। अब सेवक परेशान थे। काफी सोच विचार करने के बाद उन्होंने फैसला किया कि यह बात बीरबल को बताई जाए। सभी ने बीरबल को सारी बात बताई। यह भी बताया कि बादशाह अकबर मौत की खबर देने वाले को मौत की सजा देंगे। यह सुनकर बीरबल बादशाह अकबर को यह खबर सुनाने को राजी हो गए। वो महल में अकबर को यह जानकारी देने के लिए चल पड़े। बीरबल ने अकबर के पास जाकर कहा, महाराज, एक दुखद खबर है। अकबर ने पूछा, बताओ क्या हुआ। बीरबल ने कहा, महाराज, आपका प्यारा तोता ना तो कुछ खा रहा है, ना तो कुछ पी रहा है, ना तो कुछ बोल रहा है, ना आंखें खोल रहा है, और ना ही कोई हरकत कर रहा है, और ना ही कुछ कर रहा है। अकबर गुस्से में आकर बोले, ना ही क्या? सीधा सीधा क्यों नहीं बोलते कि वो मर गया है? बीरबल ने कहा, हाँ महाराज, लेकिन ये बात मैंने नहीं आपने कही है, इसलिए मेरी जान बख्श दीजिए। अकबर भी कुछ ना बोल सके। इस तरह बीरबल ने बड़ी सूझबूझ से अपनी और अपने सेवकों की जान बचा ली। कहानी से सीख, मुश्किल समय में घबराना नहीं चाहिए, बल्कि समझदारी से काम लेना चाहिए। दिमाग का इस्तेमाल करके किसी भी समस्या का हल निकाला जा सकता है। अगर आपको हमारी ये कहानी पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आप कोई भी सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आकर जरूर लिखें, क्योंकि आपके सुझाव हमारे लिए बहुत कीमती हैं। तो अगली बार फिर मुलाकात होगी एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए मैं आपसे विदा चाहूंगा, इस वादे के साथ कि आप बने रहेंगे रेडियो भारती के साथ।